आज हम बनाएंगे अदरक कैंडी। तो अदरक कैंडी के लिए देखिए अदरक ले चुके हैं, इसको अच्छे से हम छील लेंगे। जब अदरक छील के हो जाए तो इसको धो के बारीक बारीक कट कर लेंगे। अब बारीक करके इसको हम मिक्सर में पीस लेंगे। आगे बगैर पानी का पीसेंगे। अब ये लगा कि बारीक नहीं हुआ है तो फिर इसमें हम थोड़ा पानी डाल के पीसेंगे। तो देखिए बारीक पीसा गया है। अभी हम रखेंगे कढ़ाई रख के इसमें डालेंगे थोड़ा घी। घी डाल के जो अदरक पीस के रखे थे इसको हम डाल देंगे और डाल के अच्छे से थोड़ा हम भूजेंगे। भूजने के बाद थोड़ा हम हल्दी डालेंगे। हल्दी को भी अच्छे से भूजेंगे कि जो कि इसके अंदर से कच्चापन निकल जाए। फिर इसके अंदर हम डालेंगे गुड़। गुड़ डाल के थोड़ा हम पानी डालेंगे। आगे पानी डाले फिर गुड़, और दोनों को अच्छे से हम इसको पकाएंगे। अभी हम इसके अंदर डालेंगे काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक, काला नमक। जब गुड़ एकदम गाढ़ा हो जाए फिर हम इसको गैस को बंद करेंगे। तो देखिए एक बार चेक कर ले रहे हैं। तो देखिए अभी नहीं हुआ है तो और इसको गाढ़ा कर लिए। अभी गैस को बंद कर देंगे और जो थाली में हम उसको थोड़ा घी डाल के ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने के बाद हम छोटा छोटा गोली बनाएंगे। तो हम थोड़ा थाली में निकाल के ठंडा कर ले रहे हैं, तो जल्दी से ठंडा हो जाएगा। जब ठंडा हो गया तो थोड़ा हम घी लगा के और इसको हम गोल गोल बनाएंगे। जितना ठंडा होगा उस हिसाब से अच्छा से गोली तैयार होगा। तो अभी थोड़ा गर्म है तो नहीं हो पा रहा है। थोड़ा और ठंडा हो जाएगा तो अच्छे से गोली देखिए एकदम अच्छे से हो जाएगा गोली। इसी प्रकार से छोटा छोटा आपको जितना बड़ा छोटा चाहिए इस हिसाब से गोली बना लीजिएगा। तो देखिए गोली बन के तैयार हो गया है। ठंडा भी हो गया तो देखिए अभी अच्छे से गोली बन रहा है, चिटक नहीं रहा है। तो थोड़ा गर्म रहता तो चिटकना, तो आप घबराइएगा मत। तो हमारा अदरक का कैंडी बन के तैयार हो गया है। नेक्स्ट वीडियो के लिए बाय बाय।